सत श्री अकाल एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। चलिए आज हम बनाते हैं बेसन का चिल्ला। आइए देखते हैं इसको कैसे बनाते हैं। आप 1 कप बेसन ले लीजिए, उसको बाउल में डाल दीजिए। अब आप इसमें हरा धनिया, हरी मिर्च, बारीक कटा हुआ प्याज, थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल दीजिए। अब इसमें आप लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, अजवाइन और नमक टेस्ट के अनुसार डाल दीजिए। अब इसमें आप 1 चम्मच तेल डाल दीजिए। अब आप इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका एक बैटर तैयार कर लीजिए। बैटर ना ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए, ना ज़्यादा पतला होना चाहिए। अब आप एक पैन ले लीजिए, उसमें ऑयल डाल दीजिए। जब ऑयल हमारा हल्का सा गर्म हो जाए तो इसमें बैटर डाल दीजिए और इसको हल्का हल्का फैला लीजिए। आप गैस की फ्लेम को लो ही रखिएगा। जब हमारा चिल्ला एक तरफ से सिक जाए तो आप उसको पलटकर दूसरी तरफ से भी सेक लीजिए। अब हमारा बेसन का चिल्ला बनकर तैयार है। आप इसको टमाटो सॉस, हरी चटनी के साथ सर्व कर लीजिए। मेरे इस वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करना मत भूलिएगा। थैंक यू।